सो वी हैव डिस्कस्ड यहाँ तक कि हमने सिस्टोली और डायस्टोली के अंदर क्या क्या करना है। सिस्टोली के अंदर बेसिकली आपका आपके सिस्टोलिक मूवमेंट्स आते हैं जिसमें तेरे मेरे आसपास है, और डायस्टोली के अंदर आते हैं टेस्टमस आर पार। वी ऑल नो दिस। अब हम आगे चलते हैं जहां से हमने कंटिन्यू करना है इसको। अब राइल क्या है? व्हाट इज राइल दैट यू हैव टू रिमेंबर? राइल मीन्स राइट इंस्पिरेशन एंड लेफ्ट एक्सपिरेशन। राइट हार्ट के जो मर्मर्स हैं दे ऑलवेज इंक्रीज इन इंस्पिरेशन, और लेफ्ट हार्ट के जो मर्मर्स हैं वो इंक्रीज करते हैं एक्सपिरेशन के अंदर। ठीक है। इंस्पिरेशन के अंदर आप खुद सोच लो कौन से होंगे मर्मर्स इंक्रीज करेंगे। राइट साइड वाले ट्राइकस्पिड और पल्मोनरी वॉल्व हैं, उनके अंदर ये दोनों इंक्रीज करेंगे इंस्पिरेशन के अंदर। ठीक है। और लेफ्ट हार्ट मर्मर्स एक्सपिरेशन के अंदर इंक्रीज करेंगे, जिसमें आपके आते हैं एओटिक और माइट्रल वॉल्व। ठीक है। तो अब याद रखो कि एओटिक और माइट्रल वॉल्व की मर्मर अगर तुमने सुननी है एओटिक और माइट्रल की, तो तुम कहोगे पेशेंट को कि तुम सांस बाहर निकालो, एक्सपायर करो। और जब तुमने अपनी राइट साइड वाले हार्ट मर्मर सुनने हैं जिसमें तुम्हारे ट्राइकस्पिड और पल्मोनरी आते हैं, चाहे वो स्टेनोसिस हो चाहे वो रिगर्जिटेशन हो, तुम उसको कहोगे कि तुम इंस्पायर करो, सांस लो, यू आर गोना लिसन टू द मर्मर। ठीक है। यहां तक सबको समझ आ गई है? अब हम वापस चलेंगे इस पिक्चर के ऊपर जो हमने एक पिक्चर की थी। ठीक है। इस पिक्चर में यू कैन सी कि एओटिक वॉल्व यहां तक है, पल्मोनरी वॉल्व और ट्राइकस्पिड वॉल्व इन दो पोजीशंस पर है, और माइट्रल वॉल्व बाहर है। तो यू कैन सी कि जो सेंट्रली लोकेटेड है ना वॉल्व्स, वो इंस्पिरेशन के ऊपर उनकी मर्मर इंक्रीज करती है। ठीक है। और जो पेरिफेरी लोकेटेड वॉल्व्स है ना जिसपे एओटिक और माइट्रल वॉल्व है, उनकी एक्सपिरेशन पे मर्मर इंक्रीज करती है। तो व्हेनेवर यू आर गोइंग टू एग्जामिन योर पेशेंट, यू आर गोइंग टू स्टार्ट विद द माइट्रल वॉल्व। उससे कहोगे तुम एक्सपायर करो। ठीक है। लेफ्ट साइड वाला एक्सपायर था ना, तो माइट्रल और एओटिक आपका एक्सपायर पे होगा, तो माइट्रल पे तुम एक्सपायर करोगे। फिर देन यू आर गोइंग टू आस्क हिम टू इंस्पायर, तुम ट्राइकस्पिड और पल्मोनरी वॉल्व दोनों चेक कर लोगे इंस्पिरेशन के साथ, एंड देन यू आर गोइंग टू आस्क हिम अगेंस्ट टू एक्सपायर, और तुम एओटिक वॉल्व चेक कर लोगे। ठीक है। तो तुमने एओटिक और माइट्रल वॉल्व को एक्सपिरेशन पे चेक किया। द आउटर मोस्ट वॉल्व्स, जो वॉल्व एरियाज है वो एक्सपिरेशन पे होते हैं, और जो इनर मोस्ट वॉल्व एरियाज हैं वो इंस्पिरेशन पे उनकी मर्मर्स इंक्रीज करती है। ठीक है। ये कॉन्सेप्ट सबको समझ आ गया? से यस। इसके लिए निमोनिक है राइल, राइट इंस्पिरेशन लेफ्ट एक्सपिरेशन। से यस इफ यू अंडरस्टैंड। ठीक है, परफेक्टली फाइन, जबरदस्त। अब हम आगे चलते हैं। अब हाउ डू यू असेस अ मर्मर? मर्मर को असेस करने के तुमने क्या करना होता है? टाइम ऑफ द मर्मर कि कब होती है, हमने चेक किया था ना, हमने कहा था इंटेंसिटी, ऑनसेट, क्वालिटी, और उसकी लोकेशन और रेडिएशन हम सब देखेंगे। तो तुमने व्हेन डज इट अकर, दैट इज इज टाइमिंग। सिस्टली में होती है, डायस्टली में होती है। ये तुम्हें मैंने बता दिया कि सिस्टली में कौन सी होती है, डायस्टली में कौन सी होती है। सिस्टली में तेरे मेरे आसपास है, डायस्टली के अंदर टेस्मस आर पार है। ठीक है। हाउ लाउड इट इज, ग्रेड 1 2 3 4 5 6, ये तुम्हें प्रैक्टिस से करने से आएगा। वेरी सॉफ्ट, सॉफ्ट, लाउड विद एसोसिएट थ्रिल, वेरी लाउड, हर्ड विदाउट अ स्टेथोस्कोप। आप क्वाइट रूम में जाओगे तो आपको ग्रेड 6 वाला मर्मर विदाउट अ स्टेथोस्कोप भी सुनाई देगा, कान करीब करोगे कि उसका मर्मर सुनाई दे रहा होगा। ठीक है। डायस्टोलिक मर्मर रेयरली अबव 4 होते हैं। वेयर इज इट बेस्ट हर्ड, कहाँ पे हो रही है? माइट्रल रिगर्जिटेशन का मर्मर कहाँ पे होगा बेस्ट हर्ड? किस एरिया में सुनाई देगा? कोई भी मुझे मैसेज में लिख के बता दे। माइट्रल रिगर्ज और माइट्रल स्टेनोसिस दोनों का मर्मर कहाँ पे सुनाई देगा? एपेक्स पे। वेरी गुड। तो दैट इज वेयर योर लोकेशन इज, दैट इज वेयर इट्स बेस्ट हर्ड। एओर्टिक रिगर्जिटेशन कहाँ सुनाई देगा? अमीन बताओ। वेरी गुड जायरा। लेफ्ट, लेफ्ट, आई मीन राइट सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस। आपका एओर्टिक हमेशा राइट से स्टार्ट होता है। मैंने बताया था ना, एपी ताहिर मिनास, एओर्टिक, पल्मोनरी, माइट्रल, ट्राइकस्पिड एंड माइट्रल, स्टार्टिंग फ्रॉम द टॉप राइट। माहिन, व्हाई डू यू, तुमने क्वेश्चन पूछना है तो पूछ लो, इफ यू हैव अ क्वेश्चन। तुमने यू रेज योर हैंड। ठीक है। तो आपका राइट सेकंड इंटरकॉस्टल स्पेस में आपका एओर्टिक रिगर्जिटेशन और एओर्टिक स्टेनोसिस का हो जाएगा। ठीक है। और आपका पल्मोनरी स्टेनोसिस और रिगर्जिटेशन का लेफ्ट इंटरकॉस्टल स्पेस सेकंड पैरास्टर्नल स्पेस में होगा। ठीक है। तो इस चीज को याद रखो, इनकी पोजीशंस तुम लोग को याद होनी चाहिए। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, इनको भूलना नहीं है कि ए पी ताहिर मिनहास, असिस्टेंट प्रोफेसर ताहिर मिनहास, स्टार्टिंग फ्रॉम द टॉप राइट टू द बॉटम लेफ्ट। ठीक है। ए पी ताहिर मिनहास, इस तरह करके याद कर लो। वेयर डज इट रेडिएट? नेक के अंदर और कैरोटिड्स के अंदर आपका जाता है बेसिकली एओर्टिक स्टेनोसिस का मर्मर।
माइटर रिगर्ज का मर्मर जाता है एक्सेला के अंदर। अब जो रेडिएशन होती है ना आपके मर्मर्स की, दैट अकर्स अकॉर्डिंग टू द टर्बुलेंस, के वो टर्बुलेंस किस तरफ हो रही है, ठीक है। तो एओर्टिक स्टेनोसिस की टर्बुलेंस आपकी कैरोटिड और नेक की तरफ होती है, तो इसकी वजह से एओर्टिक स्टेनोसिस का मर्मर आपकी नेक में जाता है, कैरोटिड्स में जाता है। और जो माइटर रिगर्ज का मर्मर है वो एक्सेला में जाता है, ठीक है। तो ये सीन है कि व्हाट डज इट साउंड लाइक, ठीक है। पिक्चर क्वालिटी, pitch is determined by flow. High pitch indicates high velocity flow murmur, और intensity और cost और intensity constant है या variable है, ऊपर जा रही है नीचे जा रही है। intensity constant और variable को हम आगे डिस्कस करेंगे। कुछ होती है crescendo decrescendo murmurs और कुछ होती है normal pan-systolic murmur जो पूरे सिस्टम में सेम होती है, वो हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो हमें मर्मर का पता लग गया है। अब जब भी मर्मर एक्सप्लेन करना है ना, तो तुमने बताना है कि I could hear a grade 3 systolic murmur best heard at the apex of the heart radiating to the axilla. It was high pitched in intensity and was pansystolic, ठीक है। ये माइटर रिगर्ज की मर्मर थी। इस तरह करके तुमने सारी अपनी मर्मर एक्सप्लेन करनी होती है एग्जामिनर को। स्टार्ट विद द ग्रेड, टेल वो किधर है, कितनी इंटेंसिटी है, सारे जो उसकी क्वालिटीज है ना वो सब तुमने बतानी है। ये बेड साइड के अंदर और मैक्रोइड्स के अंदर अच्छा लिखा हुआ है, बेड साइड के अंदर बहुत अच्छा लिखा हुआ है, वहां से याद कर लेना जब भी तुम्हारा वाइवा उसके बाद उस वक्त, ठीक है। तो यू शुड नो दिस। अब यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट है ना, जो चीज याद रखनी है, अब सिस्टोलिक हमने मर्मर्स याद किए थे कि तेरे मेरे आसपास है। एओर्टिक स्टेनोसिस और जो परमानेंट स्टेनोसिस का मर्मर है ना, दैट इज क्रिसेंडो डिक्रिसेंडो मर्मर। मर्मर राइज करेगा, ये हम क्वालिटी की बात करें, और फॉल करेगा इंटेंसिटी में, ठीक है। दिस इज कॉल्ड क्रिसेंडो डिक्रिसेंडो मर्मर। ये एओर्टिक स्टेनोसिस में बहुत ज्यादा होता है। मर्मर आहिस्ता आहिस्ता रेज करता है और फिर आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाता है, ठीक है। S1 S2 के रेज इसलिए करता है, जैसे ही प्रेशर ज्यादा होगा एओर्टिक स्टेनोसिस ज्यादा एक्ट करेगा, उसके वॉल्व के ऊपर ज्यादा प्रेशर पड़ेगा, तो उसका मर्मर इंक्रीज करेगा, और जैसे ही प्रेशर कम होता जाएगा उसका मर्मर डिक्रीज करता जाएगा। इसको हम कहते हैं क्रिसेंडो डिक्रिसेंडो मर्मर। इट अकर्स इन एओर्टिक स्टेनोसिस एंड परमानेंट स्टेनोसिस, ठीक है। अब पैन सिस्टोलिक मर्मर वो होता है जो S1 S2 के दरमियान बिल्कुल कांस्टेंट रहता है, ठीक है। ये एमसीक्यू बार बार आता है, पीड्स में भी आता है और मेडिसिन में भी आता है। व्हाट आर द कॉजेज ऑफ पैन सिस्टोलिक मर्मर, ये तुम लोगों को पक्की याद होनी चाहिए। द कॉजेज ऑफ पैन सिस्टोलिक मर्मर आर mitral regurgitation, tricuspid regurgitation और ventricular defect, ठीक है। इस तरह करके याद रखो, पैन सिस्टोलिक मर्मर आर mitral regurg, tricuspid regurg and ventricular defect। ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है तुम लोगों ने, सही है। लेट सिस्टोलिक मर्मर इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, माइट्रल वॉल्व प्रोलैप्स में होता है, मिड डायस्टोलिक क्लिक आता है। अर्ली डायस्टोलिक मर्मर हमें पता है कि उसमें टस्मस आर पार आ जाएंगे, तो एओर्टिक और परमेरी रिगर्ज अर्ली डायस्टोलिक मर्मर होता है, और मिड डायस्टोलिक मर्मर तुम्हारा माइट्रल स्टेनोसिस और ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस में होता है, ठीक है। मिड डायस्टोलिक मर्मर। अभी तुम्हें जो इंपॉर्टेंट याद रखनी है ना बात, वो है पैन सिस्टोलिक मर्मर किस किस में होता है और क्रिसेंडो डिक्रिसेंडो मर्मर किस में होता है। पैन सिस्टोलिक मर्मर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बार बार क्वेश्चन आता है इसके ऊपर। इसके ऊपर एससीक्यू भी आया हुआ है और इसके ऊपर एमसीक्यूज भी बहुत आए हुए हैं कि व्हाट आर द कॉजेज ऑफ पैन सिस्टोलिक मर्मर, ठीक है। तो ये याद होना चाहिए। यहाँ तक सबको क्लियर है? से यस। तुम लोगों को पिक्चर से समझ आ रहा है कि पैन सिस्टोलिक का मतलब क्या है? ओपनिंग स्नैप हम आगे डिस्कस करेंगे, ओपनिंग स्नैप अभी हम डिस्कस नहीं कर रहे। ये बेसिकली आपकी माइट्रल स्टेनोसिस में होती है कि वो स्नैप करके ठक करके खुलता है। अभी हम माइट्रल स्टेनोसिस जब डिस्कस करते हैं ना, तो मैं तुम्हें ओपनिंग स्नैप समझा दूंगा, सही है। आगे चलते हैं अभी। अब यहाँ पे जो मर्मर्स है ना, इनको थोड़ा सा याद कर लेते हैं। एओर्टिक स्टेनोसिस का मर्मर होगा मिड डायस्टोलिक क्रिसेंडो डिक्रिसेंडो मर्मर, लाउड एंड रेस्पिंग क्वालिटी का होगा, और बेस पे होगा, लेफ्ट स्टर्नल एज पे होगा एओर्टिक स्टेनोसिस का मर्मर। इसने लेफ्ट स्टर्नल एज लिखा हुआ है, वैसे राइट स्टर्नल एज पे ज्यादा होता है ये एओर्टिक वॉल्व के ऊपर। जो लेफ्ट में जो सेकंड स्पेस दी हुई थी ना उसने 1 2 और जो मैंने 3 दिखाया था, वहां पे भी आपको एओर्टिक स्टेनोसिस में दिखाया था। ये जो 3 है ना, सेकंड एओर्टिक वॉल्व ऑस्कल्टेशन, यहाँ पे भी आपको एओर्टिक स्टेनोसिस का मर्मर अच्छा सुनाई देता है। 1 और 3 पे आपको एओर्टिक स्टेनोसिस का मर्मर बेसिकली सुनाई देता है, ठीक है। तो याद रखना, हम एओर्टिक स्टेनोसिस में पढ़ेंगे इसको डिटेल में। आगे चलते हैं। अब इसका सिंगल हार्ट साउंड हो जाता है। सिंगल हार्ट साउंड क्यों होता है? क्योंकि एओर्टिक स्टेनोसिस हो रहा है तो सिर्फ माइट्रल वॉल्व क्लोज होता है, इसी तरह से माइट्रल वॉल्व इसी तरह से क्लोज होता है, एओर्टिक स्टेनोसिस जरा इसी तरह से क्लोज नहीं होता, उसकी वजह से इजेक्शन क्लियर की सारी हम बात कर लेंगे। इसमें जो इंपॉर्टेंट बात याद रखने वाली ना, जो हमेशा तुम्हें एमसीक्यू में देगा एओर्टिक स्टेनोसिस के बारे में, एक तो याद रखो कि स्लो राइजिंग पल्स होती है,
स्लो राइजिंग पल्स एओर्टिक स्टेनोसिस में होगी क्योंकि आपका ब्लड जा ही नहीं रहा और आहिस्ता आहिस्ता पल्स आएगी उसकी, स्लो राइजिंग पल्स। और साथ में ये सुप्रास्टर्नल नॉच और कैरोटिड्स में रेडिएट करेगा। ये दो इंडिकेशंस जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो यूएचएस बार बार देता है, स्लो राइजिंग पल्स एंड रेडिएटिंग टू द कैरोटिड्स एंड सुप्रास्टर्नल नॉच। ठीक है, दिस इज योर एओर्टिक स्टेनोसिस का मर्मर। सिंगल सेकंड हार्ट साउंड हो जाएगा इसके अंदर। सही है। माइटरी गर्ज में क्या होता है? माइटरी गर्ज में ये होता है कि पैन सिस्टोलिक मर्मर होता है। हमने डिस्कस किया था पैन सिस्टोलिक मर्मर की। मुझे कोई कॉजेस पता है लिख के चैट के अंदर? 3 कॉजेस है पैन सिस्टोलिक मर्मर की। एनीवन? Mitral regurgitation, tricuspid regurgitation and ventral septal defect. Very good. These are the causes of pan-systolic murmur. इसको याद रखना है। Mitral regurgitation आपका एपिक्स में होता है और रेडिएट करता है एक्सिला के अंदर। सॉफ्ट फर्स्ट हार्ट साउंड होगा, थर्ड हार्ट साउंड आएगा। ये बाकी चीजें मत याद करो, बस इसमें से ये याद कर लो अभी कि पैन-सिस्टोलिक मर्मर है और एपिक्स में जा रहा है, एपिक्स में आता है और रेडिएट करता है एक्सिला में। इतना काफी है तुम्हारे लिए अभी याद करना कि माइटरी रिगर्जिटेशन में क्या हो रहा है। पैन-सिस्टोलिक मर्मर गोइंग टू द एपिक्स, फ्रॉम द एपिक्स रेडिएटिंग टू द एक्सिला। ठीक है। वीएसडी का याद रख लो, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है वीएसडी। वीएसडी में पैन-सिस्टोलिक होता है और हर तरफ आता है आपका मर्मर, पूरी चेस्ट वॉल के और प्रीकॉर्डियम के ऊपर आएगा। बिनाइन को याद करने की जरूरत नहीं है। एओर्टिक स्टेनोसिस, माइटरी रिगर्ज और वेंट्रल सेप्टल डिफेक्ट्स ये इंपॉर्टेंट थे। इन्हीं में से आमतौर पर एमसीक्यूज आते हैं, बार बार इन्हीं में से एमसीक्यूज पूछे हुए हैं और ये बस याद कर लो तुम्हें आ जाएगा। ठीक है, इस टेबल, ये टेबल इंपॉर्टेंट है। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं वही बात, क्रिसेंडो डिक्रिसेंडो, इजेक्शन सिस्टोलिक मेंबर, एओर्टिक स्टेनोसिस, बर्मिस स्टेनोसिस में होगा। ये तुम अगर तुम इसकी पिक्चर ले लो ना, और तुम्हें बाद में दे भी दूंगा ये स्लाइड्स, तो तुम्हें बहुत हेल्प हो जाएगी इससे। अर्ली डायस्टोलिक मेंबर एओर्टिक रिगर्जिटेशन में हो जाएगा, मिड डायस्टोलिक मेंबर माइटल स्टेनोसिस और माइटल ट्राइकस्पिड स्टेनोसिस में हो जाएगा। ये हम डिस्कस कर चुके हैं, ये तुम लोग के लिए मैंने रखा है ताकि तुम जब रिवाइज करो तो तुम्हारे लिए आसानी हो और इनके कॉन्सेप्ट को समझना भी आसानी हो। अब यहाँ पर जो अर्ली डायस्टोलिक मेंबर है उसको याद रखो कि ये डीक्रेसेंडो मर्मर है, कि मर्मर ऊंचा है और आहिस्ता आहिस्ता कम होता जा रहा है। एओर्टिक स्टेनोसिस का और पर्मिस स्टेनोसिस का क्रिसेंडो डिक्रिसेंडो था, और जो एओर्टिक रिगर्ज का है वो डीक्रिसेंडो मर्मर है। ठीक है, तो ये चीजें याद रखना और इसके बाद तुम लोग जाके सुनना भी कि तुम्हारे डिफरेंट मर्मर्स में क्या क्या आवाजें आती हैं। ये मैंने ग्राफ मुझे मिला था बहुत अच्छा, इसमें तुम्हारे सारे मर्मर्स क्लियर हो जाते हैं, कवर अप हो जाते हैं। ये मैं तुम्हें दे भी दूंगा, ये तुम लोगों ने एंड में याद करना है। एंड में जब तुम सब कुछ कर चुके होगे ना तो उसके बाद तुम इसको याद करना। ठीक है, दिस इज अ वेरी वेरी गुड टेबल। ये किसी बुक से नहीं निकाला, मैंने इंटरनेट से निकाला। इसमें से तुम्हारे मोर और लेस सारे के सारे तुम्हारे मर्मर्स और सारे के सारे वेलुलर डिजीजेस पे क्लियर हो जाती हैं। तो इट्स अ वेरी गुड टेबल। ये मैं तुम्हें जब दूंगा स्लाइड्स तो इसको जरूर पढ़ लेना एक दफा। ठीक है, आगे चलते हैं। वी आर गोइंग टू डिस्कस माइटल स्टेनोसिस। ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। माइटल स्टेनोसिस डिस्कस करेंगे, बाकी हम मर्मर्स कल करेंगे। माइटल स्टेनोसिस हमें याद है कि माइटल, मुझे बताओ यहाँ तक सब कुछ क्लियर है? कोई क्वेश्चंस तो नहीं है जो भी हमने बेसिक कॉन्सेप्ट्स किए हैं? कैन वी मूव ऑन टू द इंडिविजुअल valvular diseases? Say yes if you want to continue, and if you have any questions तो मुझसे पूछ लो अभी। ठीक है, perfectly fine. So we are ready to go. कोई questions है तो मुझसे पूछें please. If you have any questions, you are free to ask. Mitral stenosis basically तब होता है आमतौर पे रूमेटिक हार्ट डिजीज की हिस्ट्री होती है। रूमेटिक हार्ट डिजीज में प्रोग्रेसिव फाइब्रोसिस, कैल्सिफिकेशन, ये सब चीजें हो जाती हैं जिसकी वजह से आपका माइट्रल वॉल्व खराब हो जाता है। ओल्ड एज में हैवी कैल्सिफिकेशन होती है तब हो जाती है, और कंजेनिटल हार्ट डिजीज में भी होता है ये सब कुछ। ठीक है, तो दीज आर द थिंग्स। इसमें तुम्हें याद रखना है कि मेनली रूमेटिक इन ओरिजिन, ओल्ड एज में होता है, कंजेनिटल हार्ट डिजीज में होता है। दीज आर द कॉजेस ऑफ माइटल स्टेनोसिस। यू कैन सी कि यहाँ पे माइटल स्टेनोसिस में इसका वॉल्व पतला हो रहा है, उसका ब्लड लेफ्ट एट्रियम से नीचे नहीं आ रहा। अब खुद सोचो, लाइक थिंक ऑफ इट इन अ वेरी लॉजिकल वे। इसको हम बड़ा लॉजिकली डिस्कस करेंगे। अगर मेरे लेफ्ट एट्रियम में ब्लड ज्यादा हो रहा है और मेरे लेफ्ट वेंट्रिकल में वो जा नहीं रहा क्योंकि स्टेनोसिस हो गया है, तो ऑब्वियसली मेरा लेफ्ट एट्रियम इंक्रीज कर जाएगा, साइज में बड़ा हो जाएगा ना, क्योंकि वो हाइपरट्रॉफी करेगा और ऊपर से वो डायलेट हो जाएगा। दोनों चीजें वो करेगा, ताकि एक तो नंबर वो प्रेशर रेज करने की कोशिश करेगा और ऊपर पूलिंग ऑफ ब्लड की वजह से वो डायलेट कर जाएगा। मुझे एक्सरे पे एक बहुत बड़ा सारा लेफ्ट एट्रियम नजर आ जाएगा माइटल स्टेनोसिस के अंदर। अब जब मेरा लेफ्ट एट्रियम भर जाएगा तो उससे क्या होगा? जो मेरी पल्मोनरी वेन्स मुझे लेफ्ट एट्रियम में सारा ब्लड डाल रही थी वो कंजेस्ट हो जाएंगी, है ना। उनके अंदर ब्लड स्टेस करना शुरू हो जाएगा क्योंकि उसको ऑब्स्ट्रक्शन मिल रही है लेफ्ट एट्रियम की वजह से। सही है।
अब जब वो कंजेस्ट करेंगे तो मेरे लंग्स कंजेशन में चले जाएंगे, मुझे पल्मोनरी एडीमा होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, जब पल्मोनरी एडीमा होगा तो उससे क्या होगा, मेरे जो पल्मोनरी आर्टरी है उसके ऊपर प्रेशर पड़ेगा, पल्मोनरी आर्टरी से पल्मोनरी वॉल पे प्रेशर पड़ेगा, इवेंचुअली मैं राइट साइडेड हार्ट फेलियर में जाना शुरू कर दूंगा। अल्लाह ना करे मेरे साथ कभी ऐसा हो, लेकिन इस तरह एक पेशेंट के अंदर होता है। ठीक है, तो स्टेनोसिस इट अटैक्स योर लेफ्ट एट्रियम, दैट अटैक्स योर लेफ्ट जो सारी पल्मोनरी वेन्स हैं, those attack your lungs, pulmonary edema करेंगे, they attack your pulmonary arteries, eventually the patient goes into right sided heart failure। ठीक है, तो this is how mitral stenosis cause your problems। ये कॉन्सेप्चुअल था सारी बातें। अब नॉर्मल माइट्रल वाल्व इस तरह का होता है, स्टेनोज माइट्रल वाल्व को देखो इस तरह का होता है। आमतौर पे जो आपका माइट्रल वाल्व होता है दैट इज 5 सेंटीमीटर स्क्वायर, मगर वो रिड्यूस कर जाता है टू अराउंड 2 सेंटीमीटर स्क्वायर और 1 सेंटीमीटर स्क्वायर। अगर वो 2 सेंटीमीटर स्क्वायर तक उसका एसिम्प्टोमेटिक रहता है, लेकिन अगर वो 2 सेंटीमीटर स्क्वायर से कम आ जाए ना नीचे, तो देन इट बिकम्स सिम्प्टोमेटिक, तब पेशेंट सिम्टम्स देना शुरू कर देगा। अब सिम्टम्स में क्या क्या आएगा वो हम डिस्कस करेंगे आगे। दिस इज योर माइट्रल स्टेनोसिस, इस तरह का स्टेनोसिस हुआ होगा, माइट्रल वाल्व पतला हुआ हुआ है, लेफ्ट एट्रियम और लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर ब्लड की कम्युनिकेशन खराब हो गई है। ठीक है, वही सारी बातें हैं। राइट रियूमेटिक हार्ट डिजीज की वजह से फ्यूजन स्कैरिंग कैल्सिफिकेशन प्रोग्रेसिव फाइब्रोसिस होता है, यूजुअली 5 सेंटीमीटर स्क्वायर होता है, फिर रिड्यूस कर जाता है 1 सेंटीमीटर स्क्वायर में। हाइपरट्रॉफी ऑफ द लेफ्ट एट्रियम हो जाती है, पल्मोनरी कंजेशन हो जाएगी और ब्रेथलेसनेस हो जाएगी पेशेंट को। पल्मोनरी कंजेशन से लेफ्ट साइड राइट साइड हार्ट फेलियर होगा और ट्राइकस्पिड रिगर्ज होगा। हार्ट रेट इंक्रीजिंग कंडीशंस टॉलरेट नहीं होंगी और आहिस्ता आहिस्ता एट्रियल फिब्रिलेशन में चला जाएगा पेशेंट। ठीक है, एट्रियल फिब्रिलेशन क्यों होगी? एट्रियल फिब्रिलेशन इसलिए होगी ना, एट्रियल फिब्रिलेशन इसलिए होगी क्योंकि आपका लेफ्ट एट्रियम ना डायलेट कर रहा है और बड़ा हो रहा है। ठीक है, जब वो लेफ्ट एट्रियम बड़ा हो जाएगा तो उसके अंदर कंडक्शन डिफेक्ट्स आना शुरू हो जाएंगे, उसके अंदर री एंट्रेंट सर्किट्स बनना शुरू हो जाएंगे। याद है हमने डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी में डिस्कस किया था कि इसके अंदर एरिथमियाज होंगे, वही डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी आपकी एट्रियम में हो रही है, उसकी वजह से आपके सिग्नल्स लंबे होते जा रहे हैं, तो एफएम में जाना शुरू कर देगा। ठीक है, डायलेशन हो रही है आपके लेफ्ट एट्रियम की। अब हार्ट रेट इंक्रीजिंग कंडीशंस नॉट टॉलरेटेड का क्या मतलब है? जब भी आप हार्ट रेट इंक्रीज करते हो तो आपकी सिस्टली इंक्रीज कर जाती है और डायस्टली डिक्रीज कर जाती है। ठीक है, अब डायस्टली जब डिक्रीज करेगी तो इवेंचुअली जो ब्लड जा रहा था आपके लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में, उसका जो टाइम पीरियड है वो डिक्रीज कर जाएगा, क्योंकि डायस्टली में वो खाली करता है ना अपने आप को लेफ्ट एट्रियम लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर। ऊपर से अगर आपको स्टेनोसिस हुई हुई हो, पहले ही ब्लड कम जा रहा हो और आप एक्सरसाइज शुरू कर दो, तो ओवरऑल जो आपकी इनपुट थी लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर लेफ्ट एट्रियम से, वो रिड्यूस कर जाएगी, क्योंकि स्टेनोसिस भी है और आपने एक्सरसाइज भी कर ली ऊपर से, तो इवेंचुअली आपके लेफ्ट वेंट्रिकल की जो आउटपुट है वो भी रिड्यूस कर जाएगी। ठीक है, तो बंदा टॉलरेट नहीं कर पाएगा क्योंकि उसकी बॉडी को ब्लड नहीं मिलेगा, क्योंकि आपका लेफ्ट एट्रियम से लेफ्ट वेंट्रिकल में ब्लड जा ही नहीं रहा और आपने एक्सरसाइज से उस कंडीशन को और एग्जैजरेट कर दिया है। एक्सरसाइज से आपने डायस्टली को छोटा किया है, सिस्टली को इंक्रीज कर दिया है। ये वाला कॉन्सेप्ट समझ आ गया सबको? सही है। कोई क्वेश्चन है तो मुझे बताएं, अगर रिपीट करना है तो मुझे बताएं, मैं कर देता हूँ। रिपीट प्लीज, आमना से रिपीट। अच्छा, हार्ट रेट इंक्रीजिंग कंडीशंस क्यों नहीं टॉलरेट होती? वन ऑफ द रीजंस फॉर देम नॉट बीइंग टॉलरेटेड इज कि जब भी आप हार्ट रेट को इंक्रीज करते हो ना, तो आपका जो हार्ट का जो साइकिल होता है ना, सिस्टली वाला पीरियड वो इंक्रीज कर जाता है और डायस्टली वाला पीरियड रिलेटिवली छोटा हो जाता है। अब वेंट्रिकुलर फिलिंग जो होती है डायस्टली के अंदर होती है ना? अगर आपका वॉल्व स्टेनोज हुआ हुआ है और आपने उसके ऊपर से डायस्टली को भी छोटा कर दिया है, तो इवेंचुअली जो फिलिंग हो रही थी आपके लेफ्ट वेंट्रिकल की लेफ्ट एट्रियम से, वो कम हो जाएगी माइट्रल स्टेनोसिस के अंदर। पहले ही वो कम थी, नॉर्मल बंदा जब होता है ना उसकी डायस्टली के अंदर वो थोड़ा थोड़ा ब्लड ड्रिप करे क्योंकि वो स्टेनोज हुआ है वॉल्व। ठीक है, तो फिलिंग ऑफ द लेफ्ट वेंट्रिकल इज नॉट टेकिंग प्लेस प्रॉपर्ली। ऊपर से आपने एक्सरसाइज शुरू कर दी और ऊपर से डायस्टली की जो ड्यूरेशन थी वो भी रिड्यूस कर दी, तो ऑब्वियसली वो कंडीशन वो टॉलरेट नहीं कर सकता। ठीक है, तो ऑल द एक्सरसाइजेज, ऑल थायरोटॉक्सिकोसिस वगैरह जो भी कंडीशंस होती हैं, दीज कंडीशंस आर नॉट टॉलरेटेड वेल बाय दीज पेशेंट्स। अब हम इसको क्लिनिकल फीचर्स में डिस्कस करते हैं। ठीक है, अब ये देखो लिखा हुआ है मोस्ट डोमिनेंट सिम्टम क्या होगा? एफर्ट रिलेटेड डिस्निया। ठीक है, इन्होंने पूरा एक दिया हुआ टेबल, इसके अंदर बहुत सारी बातें लिखी हुई हैं, जो इंपॉर्टेंट चीजें वो मैं तुम्हारे लिख दी इधर। मोस्ट डोमिनेंट एफर्ट रिलेटेड डिस्निया होगा। अदर इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स होंगे पल्मोनरी एडीमा, हेमोप्टिसिस, प्रेगनेंसी और टैपिंग एपेक्स स्पीड।
ये चीजें बहुत डालते हैं यूएचएस वाले। हार्ट मर्मर क्या होगा? लाउड फर्स्ट हार्ट साउंड हमने डिस्कस किया था। लाउड फर्स्ट हार्ट साउंड क्यों होगा? क्योंकि आपका माइट्रल स्टेनोसिस में स्टिफ किस्म का वॉल्व हो जाता है और वो जोर से बंद होता है। और मिड डायस्टोलिक मर्मर हमने डिस्कस किया था पहले। तो कहीं भी लिखा होना, और खासतौर पे प्रेगनेंसी के अंदर आता है, प्रेगनेंसी वाला पेशेंट होगा, हेमोप्टिसिस होगा, पल्मोनरी एडीमा होगा, टैपिंग एपिक बीट होगा, लाउड फर्स्ट हार्ट साउंड होगा, मिड डायस्टोलिक मर्मर होगा और एफर्ट रिलेटेड डिस्निया होगा। ये जो 6-7 पॉइंट्स है ना, ये यूएचएस बहुत शौक से देता है माइट्रल स्टेनोसिस के क्वेश्चन के अंदर। आमतौर पे प्रेगनेंसी वाली पेशेंट होगी जिसने हेमोप्टिसिस और खांसी हुई थी तो ब्लड आया था, इस तरह करके दिया हुआ होगा क्वेश्चन के अंदर। एक ही क्वेश्चन आया वैसे आज तक तुम्हारा इसके ऊपर माइट्रल स्टेनोसिस के अंदर यूएचएस के एसक्यूज में, लेकिन एमसीक्यूज तो आ सकते हैं ना, तो उसके लिए तुम तो तैयार रहना कि प्रेगनेंसी, हेमोप्टिसिस, पल्मोनरी एडीमा, ये सारी चीजें इसमें होती हैं। ठीक है, प्रेगनेंसी का रिलेशन बहुत स्ट्रॉन्ग है इसके अंदर, किसी और डिजीज के साथ नहीं है। क्योंकि प्रेगनेंसी में जब आपकी कार्डिक आउटपुट इंक्रीज करती है ना, और तो वो डायस्टरी का पीरियड छोटा हो जाता है, सिस्टोली इंक्रीज कर जाती है। जब वो सिस्टोली इंक्रीज करेगी, डायस्टरी छोटी होगी, तो स्टेनोसिस का जो प्रॉब्लम है ना, वो एग्जैजरेट कर जाता है प्रेगनेंसी के अंदर। ठीक है, क्योंकि आपकी लेफ्ट वेंट्रिकुलर फिलिंग नहीं हो रही। सही है, तो ये याद कर लो, ये टेबल पढ़ लेना, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है इसको पढ़ना। अगर तुम ये 6-7 पॉइंट्स भी याद कर लेते तो दिस इज मोर देन इनफ फॉर यू टू पास योर एग्जाम एंड डायग्नोज योर माइट्रल स्टेनोसिस। इन्वेस्टिगेशन में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्वेस्टिगेशन है दैट इज डॉपलर इकोकार्डियोग्राफी। डॉपलर इको में आपको वॉल्व का मिल जाता है। डॉपलर इसलिए कराते हो तो क्योंकि वो आपकी डायरेक्शन ऑफ फ्लो ऑफ ब्लड को दिखाता है, तो डॉपलर इको आपको बताता है कि वो स्टेनोसिस है, रिगर्जिटेशन है, क्या है। तो डॉपलर इको इज द इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस। बाकी तुम इन्वेस्टिगेशन जो मर्जी लिख देना, इनमें सारी आती हैं, ईसीजी, चेस्ट एक्सरे, इको, डॉपलर, कार्डियक कैथेटराइजेशन, सब कुछ आता है इसके अंदर। ठीक है, तो ये सीन है। ईसीजी में राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी, टॉल आरवेज, V1 से V3, पी माइट्रैली आ जाएगा, एनलार्ज लेफ्ट एट्रियम आ जाएगा, अपेंडेज आ जाएगा, साइंस ऑफ पल्मोनरी वेनस कंजेशन आ जाएंगे। वही सारी जो बातें हैं ना, ईसीजी, इको देख लो, चेस्ट एक्सरे में तुम्हें लंग्स का मिल जाएगा, कि तुम्हें कर्ली बी लाइंस मिल जाएंगी, वही वाली जो हमने डिस्कस की थी हार्ट फेलियर के अंदर। पल्मोनरी वेनस कंजेशन होगी, लार्ज लेफ्ट एट्रियम होगा। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इनके नाम लिख देना। जब भी हो ना मर्मर हो और वाइवलर डिजीज हो, तो डॉपलर इको तो लिखना ही लिखना है, चुप करके डॉपलर इको सबसे पहले लिख दो। फिर ईसीजी, चेस्ट एक्सरे और कार्डियक कैथेटराइजेशन वगैरह ये भी लिख देना। ठीक है, डॉपलर इको तो लिखना ही लिखना है, 100% है वो। सही है, तो दीज आर द इन्वेस्टिगेशंस। इन्वेस्टिगेशन ऑफ चॉइस सारी वाइवलर हार्ट डिजीजेस के अंदर आपकी डॉपलर इको होती है। मैनेजमेंट क्या करोगे? अब मुझे बताओ मसला क्या था पेशेंट का? माइट्रल स्टेनोसिस से दो मसले हो रहे हैं ना उसको। एक तो मसला उसको पल्मोनरी एडीमा का हो रहा है ना, बाप उसकी पल्मोनरी कंजेशन हो गया है। दूसरा मसला उसको एट्रियल फिब्रिलेशन का हो रहा है। मेडिकल मैनेजमेंट में तुमने इन दोनों चीजों को ट्रीट करना है और कुछ नहीं करना, और कुछ कर ही नहीं सकते क्योंकि स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है ना। तो सर्जिकल करेक्ट सर्जिकली जब करेक्ट करोगे तभी वो परमानेंटली ठीक होगा ना। तो जब भी मेडिकल मैनेजमेंट करोगे तो तुम उसके सिम्टम्स को ट्रीट करोगे, जो सिर्फ एट्रियल फिब्रिलेशन है, और दूसरी जो चीज उसके साथ हो रही है वो है पल्मोनरी एडीमा। इन दोनों को ट्रीट करोगे तुम चुप करके। ठीक है, तो मेडिकल मैनेजमेंट में तुमने रिजॉल्व करने उसके सिम्टम्स। एफएब के लिए तुम दोगे एंटीकोगुलेशन। एंटीकोगुलेशन तुम इसलिए दोगे क्योंकि एफएब में बहुत ज्यादा छोटे छोटे क्लॉट्स बनते हैं। इरेगुलर हार्ट बीट होती है, जिसकी वजह से छोटे छोटे क्लॉट्स बनते हैं। तो उन क्लॉट्स को स्ट्रोक से बचाने के लिए उस पेशेंट को तो तुम एंटीकोगुलेशन दोगे, वार्फरिन दे दोगे उसको। ठीक है, बाकी तुम उसके रेट कंट्रोल के लिए और एफएब को कंट्रोल करने के लिए तुम डाइजॉक्सिन, बीटा ब्लॉकर्स या कैल्शियम चैनल ब्लॉकर्स दे सकते हो। तो तुमने एट्रियल फिब्रिलेशन इस तरह कंट्रोल करनी है, उसकी एंटीकोगुलेशन देनी है और रेट कंट्रोल करना है, डाइजॉक्सिन से, बीटा ब्लॉकर से या कैल्शियम चैनल ब्लॉकर से। जब हम एफएब पढ़ेंगे तो तुम्हें एफएब की पूरी ट्रीटमेंट अच्छी तरह से याद हो जाएगी। अभी तो मैं बेसिक्स बता रहा हूँ इन सब चीजों के बारे में। एफएब में आपके रेट कंट्रोल का मसला होता है ना, तो आपने दो चीजें करते हो, रेट कंट्रोल करते हो और रिदम कंट्रोल करते हो। तो रेट कंट्रोल आप डाइजॉक्सिन, बीटा ब्लॉकर्स और कैल्शियम चैनल ब्लॉकर से करते हो, और आपको रेट कंट्रोल की जरूरत पड़ती है इसके अंदर। ठीक है, वो हम एफएब में डिटेल में डिस्कस करेंगे। पल्मोनरी कंजेशन है तो डायोरेटिक्स लगा दोगे, लेसिक्स लगा दोगे उसको। क्या कहते हैं 40 mg लेसिक्स की उसको तुम ड्रिप डालोगे, उसको यूरिन आएगा, ब्लड वॉल्यूम कम होगा, ब्लड वॉल्यूम कम होने से उसके लंग्स खाली हो जाएंगे। ठीक है, और ऐसे कहोगे रेस्ट करो। साथ में तुमने इसकी काउंसलिंग करनी कि रेस्ट करना है, एक्सरसाइज नहीं करनी। सर्जिकल मैनेजमेंट में क्या है? वेल्वुलोप्लास्टी इज द ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस। ठीक है, कैन ऑल्सो गो फॉर सर्जिकल क्लोज और ओपन वेल्वोटमी, वो इतनी अच्छी नहीं होती। माइट्रल वॉल्व रिप्लेसमेंट कब करनी होती है? जब आपके पेशेंट का रिफ्लक्स भी आना शुरू हो जाए, रिगर्जिटेशन जिसे कहते हैं,
रिजिडिटी आ जाए, कैल्सिफिकेशन आ जाए और एट्रियल थ्रोम्बाई बनना शुरू हो जाए, तब आपने उसकी माइट्रल वाल्व रिप्लेसमेंट करनी है, वरना आप उसकी वेलवुलोप्लास्टी करो। अब हम आखिरी स्लाइड की तरफ जाएंगे, which is this criteria for mitral valvuloplasty. सिग्निफिकेंट सिम्टम्स आ रहे हैं, मेडिकल मैनेजमेंट से क्लियर नहीं हो रहे हैं। आइसोलेटेड माइट्रल स्टेनोसिस है, नो रिगर्ज, मोबाइल है, नो कैल्सिफिकेशन और कोई भी थ्रोम्बस नहीं है आपके लेफ्ट एट्रियम में, तो आपने माइट्रल वेलवुलोप्लास्टी करनी है। अगर ये सारी चीजें आ जाती हैं तो फिर आपने माइट्रल वाल्व रिप्लेसमेंट करनी है। तो ये दोनों फर्क है, ठीक है। कोई ज्यादा पूछेगा नहीं, बस डायग्नोज करना आना चाहिए कि डायग्नोज कैसे करना है इस पेशेंट को। डायग्नोज कर लोगे तो काफी हो जाएगा। प्रेग्नेंट वुमेन आएगी, खांसी हो रही होगी, एफर्ट रिलेटेड डिस्निया होगा उसको, एफर्ट रिलेटेड प्रॉब्लम हो जाएगी उसको, ठीक है। साथ में तुम्हें टैपिंग एपिक स्पीड मिलेगी, लाउड फर्स्ट हार्ट साउंड होगा, मिड डायस्टोलिक मर्मर होगा, साथ में हेमोप्टिसिस हो रहा है। दिस इज योर पेशेंट ऑफ माइट्रल स्टेनोसिस, ठीक है। यहाँ तक अगर किसी को क्वेश्चन है तो पूछें, यू आर फ्री टू गो। हमारा लेक्चर एंड हो चुका है, वी डोंट हैव एनीथिंग टू डिस्कस। ओपनिंग स्नैप, ओपनिंग स्नैप सायरा ने मुझसे पूछा है। दिखाता हूँ जरा, यहाँ था ना हम। अच्छा, माइट्रल स्टेनोसिस में ओपनिंग स्नैप क्यों होता है? माइट्रल स्टेनोसिस में ओपनिंग स्नैप इसलिए होता है क्योंकि आपका जो वॉल्व होता है ना, बेसिकली दैट इज कैल्सिफाइड एंड प्रोग्रेसिवली फाइब्रोस्ड वॉल्व, ठीक है। ये ज्यादा ये इंपॉर्टेंट बात नहीं, किसी ने नहीं सुनी तो वो आराम से जा सकता है, इट्स नॉट दैट इंपॉर्टेंट। अब देखो, जो इसका मरमर है ये थोड़ा लेट आ रहा है, यू कैन सी दिस गैप हेयर, है ना। इसका मतलब है कि प्रेशर रेज हुआ था मगर माइट्रल वॉल्व सही तरह टाइम पे खुला नहीं, उसको खुलने में दिक्कत पेश आ रही थी माइट्रल वॉल्व को, क्योंकि वो स्टिनोज हुआ है, फाइब्रोसिस है, कैल्सिफिकेशन है। लेकिन जैसे ही प्रेशर बढ़ा ना, जैसे ही प्रेशर बढ़ा तो एकदम से ठक करके खुला, ठीक है। आमतौर पे आपका माइट्रल वॉल्व S2 के साथ खुलता है ना, तो ये वाला जो स्टिनोज वाला माइट्रल वॉल्व है ना, ये थोड़ा लेट खुलेगा। जब वो लेट खुलेगा तो उसके ओपनिंग स्नैप तुम्हें सुनाई देगी, क्योंकि वो एक स्टेनोज्ड वॉल्व है, कैल्सिफाइड वॉल्व है, वो जोर से खुलेगा, उसके लिए ज्यादा प्रेशर चाहिए तुम्हें खोलने के लिए। तो तुम्हें ओपनिंग स्नैप की आवाज आएगी जो S2 के साथ सुनाई नहीं देगी, वो तुम्हें बाद में सुनाई देगी थोड़ी सी, क्योंकि वो टाइम पे खुलता नहीं है स्टेनोसिस की वजह से, ठीक है। ये छोटा सा कॉन्सेप्ट था, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, नॉट दैट इंपॉर्टेंट, शुडंट नो दिस। बस याद रखो कि ओपनिंग स्नैप होगी, दैट्स इट। पैनसिस्टोलिक मर्मर इस स्लाइड में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट थी। पैनसिस्टोलिक मर्मर के अगर कॉजेज नहीं आते तो तुम्हारे फाइनल ईयर बड़ा मुश्किल है क्लियर होना। पैनसिस्टोलिक मर्मर के कॉजेज याद रखो। एओर्टिक स्टेनोसिस में क्रेसेंडो डिक्रेसेंडो मर्मर है, वो याद रखो। दैट्स इट। आई होप यू ऑल हैड अ गुड टाइम टुडे। मैंने बहुत कोशिश की कि तुम्हें लॉजिकली और कॉन्सेप्चुअली समझाऊं सब कुछ। ये किसी बुक में इस तरह नहीं दिया हुआ और कहीं भी इस तरह एक्सप्लेन नहीं किया हुआ। इफ यू वांट टू गो थ्रू इट तो प्लीज स्लाइड्स और लेक्चर फिर सुन लेना बेशक, ठीक है। थोड़ा मुश्किल कॉन्सेप्ट है, आई नो, थोड़ा सा टफ है। राइट इंस्पिरेशन, राइल उसे कहते हैं, राइल, RILE, राइट इंस्पिरेशन, लेफ्ट एक्सपिरेशन। I'm going to leave the room in 5 minutes. If you have any questions, you're free to ask me.